हमें सोने अरे जे मेरे सोने अरे जे मेरी साया नजर करम दिसाया नजर करो करो। जितने भाई बैठे हैं यहाँ पर हाथों को दुआई अंदाज में बुलंद करके दुआ करते हैं अल्लाह से महबूब की महफिल में। अभी अफगानिस्तान में हमने देखा कि कितने मासूम हुफ्फाज़ कुरान इकराम थे जिन्होंने हिफ्ज़ किया था, उन्हें शहीद कर दिया गया। आप यकीन जाने सानिया पेशावर जब याद आता है दिल खून के आंसू रोता है। इतनी माओं से उनकी गोद सुनी कर दी गई, उनके लाल जुदा कर दिए गए। उन माओं के दुखों का गमों का मदावा नहीं किया जा सकता, लेकिन आज अल्लाह से हाथ उठा के दुआ मांगते कि मौला जिन माओं की गोद सुनी हुई है उन माओं की गोद को फिर से हरा कर दे। लाल मावा दी छोली चपा दे, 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 जगे दे सारे दुखड़े मिटा दे, जगे दे सारे दुखड़े मिटा दे, मेरे काले झोले भर सोने आवे, मेरे काले झोले भर सोने आवे, सोने अरे जे मेरे सोने अरे जे मेरी साया नजर करम दिसाया नजर करम दिसाया नजर करम दिसाया नजर करम दे ज़्यादी जिंद दे जाने तुसी ओ ज़्यादी जिंद दे जाने तुसी ओ इसदा दीन ईमान तुसी ओ तुहाडे हुंदियां कादा डर सोने आवे, तेरे हुंदियां कादा डर सोने आवे, सोने अरे जे मेरे सोने अरे जे मेरी साया नजर करम दिसाया नजर करम दिसाया। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी। स्टेज की जीनत बन रहे हैं हजरत अल्लामा मौलाना नसीरुद्दीन नूरी साहब, जिनका खसूसी खताब है। उस्मान उबैद के भाई बाद इंशाल्लाह आप खताब समात फरमाएंगे।